बैल पूरी ताकत से दौड़कर इस आदमी को टक्कर मारने के लिए आ रहा होता है, लेकिन वो वहाँ से हट जाता है और उस बैल के सिंह कार में घुस जाते हैं। वो आदमी तुरंत दौड़कर कार के दूसरे साइड जाकर कार के अंदर बैठे अपने दोस्त से गेट को खोलने के लिए कहता है, लेकिन उसे याद आता है चाबी तो उसी के पास में है, इसलिए वो तुरंत कार के दरवाजे खोलकर अंदर चला जाता है। तभी बैल एक बार फिर से कार में जोरदार टक्कर मारता है, लेकिन वो कार चालू करके वहाँ से भागने लगते हैं। उसका दोस्त पूछता है कि तुमने ऐसा क्या किया है कि वो हाथ धोकर तुम्हारे पीछे पड़ा है। उसका दोस्त जवाब देता है उसे तो बस कॉफी के लिए दूध चाहिए था। तभी कार के बहुत तेज होने से उसके ब्रेक फेल हो जाते हैं और वो एक ट्रैक्टर से टकराने वाले होते हैं, लेकिन तभी वो कार को दूसरी तरफ मोड़ देता है, लेकिन वो सीधा जाकर एक लकड़ी के घर से टकरा जाते हैं।